कांग्रेस पार्टी के कार्यकर्ता इस वक्त प्रदर्शन कर रहे हैं. कांग्रेस इज डेमोन्स्ट्रेटिंग नेशन वाइड अगेंस्ट द इरेगुलरिटीज इन द नीट एग्जाम रिजल्ट्स. द मेडिकल एंट्रेंस एग्जामिनेशन वॉज कंडक्टेड बाई द नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ऑन द 5th of May विद अराउंड 24 कैंडिडेट्स टेकिंग पार्ट. There have been allegations of question paper leaks in states such as Bihar. There have also been reports of several other irregularities in the exam. Now, these allegations have led to protests in several cities. The demonstrations also took place near the BJP headquarters in Delhi. Kanika Katiyar is joining us for more details on this story. Kanika, protests by Congress party today nationwide over the NEET exam issue. देखिए बिल्कुल नीट मामले को लेकर देखा जाए तो कांग्रेस का पूरे देश भर में आज प्रदर्शन रहा है. देश भर के तमाम राज्यों में कांग्रेस की जो इकाई है मतलब राज्य की जो इकाई है उनके द्वारा जो है वो आज बीजेपी के खिलाफ जो है प्रदर्शन किया गया है नीट एग्जामिनेशन और पेपर लीक के मामले को लेकर. अब कांग्रेस पार्टी जो है वो फ्रंट फुट पे आकर बीजेपी सरकार को घेरती हुई नजर आ रही है और इस पूरे मामले को लेकर विपक्ष की जो महत्वपूर्ण भूमिका निभानी चाहिए वो कांग्रेस पार्टी और तमाम विपक्षी दल जो है वो निभाते हुए नजर आ रहे हैं. दिल्ली समेत तमाम ऐसे राज्य हैं जहां पर आज कांग्रेस ने प्रोटेस्ट किया और कहीं ना कहीं कांग्रेस की ओर से यही मांग है कि नीट एग्जामिनेशन रिकंडक्ट होना चाहिए. इसके अलावा जो एनटीए है जो पूरा पेपर जो है ऑर्गेनाइज करती है कंडक्ट करती है एनटीए को बर्खास्त करना चाहिए ऐसी मांग जो है वो कांग्रेस पार्टी की ओर से की जा रही है. और इसके अलावा कांग्रेस पार्टी के तमाम जो नेता हैं चाहे वो राहुल गांधी हो प्रियंका गांधी वाड्रा हो ये तमाम जो नेता हैं वो नीट एग्जामिनेशन और नेट एग्जामिनेशन को लेकर लगातार सरकार पर हमलावर हैं. और वहीं अब से कुछ देर पहले प्रियंका गांधी वाड्रा ने भी ट्वीट करते हुए केंद्र सरकार को घेरा है और कहा है कि भ्रष्टाचार से भरी हुई भाजपा सरकार है जो कि पिछले 10 साल में अगर देखा जाए तो 45 ऐसे एग्जामिनेशन का जिक्र जो है प्रियंका गांधी ने अपने ट्वीट में किया है जिसमें उन्होंने लिखा है कि 45 परीक्षाओं में लगातार पेपर लीक का मामला आया है. तो जो पेपर लीक का मामला लगातार बढ़ता जा रहा है जहां पर सरकार बैकफुट पे है वही विपक्ष फ्रंटफुट पे आके लगातार सरकार को घेरता हुआ नजर आ रहा है. उदय और साफ तौर पे यही मांग की जा रही है कि एनटीए का बर्खास्त होना चाहिए और नीट एग्जामिनेशन उसको दोबारा रिकंडक्ट करवाना चाहिए. विपक्ष की ओर से ये बड़ी मांग सत्ता पक्ष और सरकार से की जा रही है. कनिका बने रही आप हमारे संग. प्रथमेश भी इस वक्त जुड़ गए हमारे संग. प्रथमेश these are massive protests happening nationwide. They come a day after the Congress party's former president Rahul Gandhi met with NEET students in Delhi as well. The Congress upping the ante clearly. Yeah, correct. Today in Mumbai also the protest took place in which the Mumbai Congress president Varsha Gayakwad was also been present over there and Congress leader Aslam Sheikh was also present there and all the Congress leaders came together over here and did a protest for the conducting of reconduction of the NEET exam. Over that, the Congress is continuously saying that to the government that you need to conduct the NEET re-exam and that whatever the grace marking was being given, it was unfair for the other student who has been given the exam in this 2024 session. And in this Congress are saying that to give the resignation of Education Minister Dharmendra Pradhan and also the proper investigation should take place over this NEET exam as in this the future students the student with the futures has been playing over here. And so the investigation took place over. I want to show here that the police was been deployed here when the protest was been taken place. The barricades was been here. Now the protest has been over. And over here you can see right now as well the police has been deployed here. Also the anti-rapid action force has been also deployed here for the protest. And Congress is continuously saying that we need the resignation of Education Minister Dharmendra Pradhan. Over to you there. Prathmesh, stay with us. In fact, we have Ritesh, my colleague, also joining us now. Ritesh, clearly, of course, you know, ahead of the inaugural parliament session of this new government, the Congress upping the ante. They plan to, of course, raise the matter inside parliament, but outside parliament, too, protests taking place across the country by the opposition. अब बिल्कुल देखिए कि पटना में भी आज कांग्रेस नेताओं ने प्रोटेस्ट किया. जो स्टेट प्रेसिडेंट है अखिलेश सिंह उनके नेतृत्व में ये प्रोटेस्ट हुआ. लेकिन जिस तरह से दावा कांग्रेस नेताओं ने किया था कि बहुत बड़ी तादाद में लोग पहुंचेंगे आम लोगों का समर्थन मिल रहा है और बड़ी तादाद में स्टूडेंट्स भी पहुंचे थे वैसा कुछ दिखा नहीं. जो पुराने कांग्रेसी थे और तकरीबन जो तादाद उनकी होगी बमुश्किल 100 भी नहीं होगी
तो ये लोग पहुंचे पटना के इनकम टैक्स चौराहे पर, इन्होंने प्रोटेस्ट किया और प्रोटेस्ट में इन्होंने ये मांग रखी कि वी मीट कराई जाए, और इसके अलावा उन्होंने बीजेपी सरकार, मोदी सरकार पर कई तरह के आरोप भी लगाए। उन्होंने साफ तौर पर कहा कि जहां जहां बीजेपी की सरकार है वहां परीक्षा लीक होते हैं, पेपर लीक होते हैं और इसकी जांच कराई जानी चाहिए। लेकिन जिस तरह से दावा किया गया था बिहार प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष की तरफ से कि ये बहुत बड़ा प्रोटेस्ट होगा, तो उस तरह से हमें कोई तस्वीर दिखी नहीं, क्योंकि ना उनके जो सहयोगी दल है, जो घटक दल है, चाहे आरजेडी की बात करें या फिर लेफ्ट पार्टी की बात कर ले, वो इस प्रोटेस्ट में कहीं भी कांग्रेस का साथ देते हुए नजर नहीं आए। और काफी तेज धूप आज पटना में थी, काफी ज्यादा गर्मी थी, तो इससे भी बचते हुए कांग्रेस नेता नजर आए। तो इस प्रोटेस्ट को देखकर एक बात तो जरूर समझ में आ गई कि कांग्रेस को एक मुद्दा मिला है नरेंद्र मोदी सरकार को घेरने के लिए, और यही कारण है कि वो पूरे देश की प्रोटेस्ट की बात कर रही है। लेकिन स्टूडेंट्स के प्रति जो संवेदना होनी चाहिए, जो इमोशन होने चाहिए, और रियल में जो पीड़ा होने के बाद अगर वो इस तरह से प्रोटेस्ट करते तो उसकी तस्वीर कुछ और हुआ करती। तो हमने यहाँ देखा कि प्रोटेस्ट हुआ, लगभग एक घंटे ये प्रोटेस्ट चला, 12 बजे प्रोटेस्ट शुरू हुआ और 1 बजे तक सारे जो कांग्रेस के नेता थे वो धीरे धीरे एक एक कर अपने घरों को वापस चले गए। दावा किया गया था शाम तक प्रोटेस्ट जारी रहेगा, लेकिन अभी कोई कांग्रेस का नेता इस प्रोटेस्ट में हमें नजर नहीं आ रहा है। For more such videos, subscribe to the NewsX YouTube channel, hit the bell icon.